Question number 1. Birsa was born in a family of A. Santhals, B. Mundar, C. or D. Bhils. Correct answer is option B. Mundar. Number 2. In which of the following years the government embedded of the Child Labour Prevention Act banning children under 14 years of age from working as domestic servant or as worker in dhabas, restaurant, tea shop, etc. A. October 2006, B. June-July 2001, C. March 2003 and D. December 2005. Correct answer is October 2006. Number 3. Which of the following is an example of agro-based industry? A. Cotton textile, B. Petroleum, C. Information technology, D. Railway coaches. Correct answer is option A. Cotton textile. Hi guys, I am Neetu Nigam and welcome to my channel, My Paathshala by Neetu Nigam. Aaj main aapke liye Silver Zone Olympiad se class 8th ke सोशल स्टडीज़ के पेपर मैं लेकर आई हूँ। एक वियर के रिक्वेस्ट से इस पेपर को मैं आपके सामने लेकर आ रही हूँ, साथ ही इसके सिलेबस भी हम यहाँ पर देखेंगे। सिल्वर जोन ओलंपियाड, चलिए हम जानते हैं क्लास 8 इंटरनेशनल सोशल स्टडीज़। एक्चुअल एग्जाम में क्वेश्चन पेपर में करीब 35 क्वेश्चंस रहते हैं और बच्चों को टाइम यहाँ पर 40 मिनट्स का दिया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 4। अ फील्ड फेल्ट अनकल्टीवेटेड फॉर अ वाइल सो दैट द सॉइल रिकवर्स फर्टिलिटी इज कॉल्ड ए. फिलो, बी. फॉलो, सी. फैलो, डी. फिलो। करेक्ट आंसर इज ऑप्शन सी. एफ ए डबल एल ओ डब्ल्यू, फेलो। नंबर 5। विच ऑफ द फॉलोइंग द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैज टू इंफेसिस टू इंश्योर दैट एवरी वर्कर्स गेट फेयर वैगेज। ए. मेकिंग ऑफ प्रॉपर लॉ, बी. रेगुलर इंस्पेक्शन ऑफ वर्क साइट्स, सी. स्ट्रिंजेंट पब्लिशमेंट फॉर वायोलेटिंग द लॉ एंड डी. बोथ बी एंड सी। करेक्ट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी. बोथ बी एंड सी, रेगुलर इंस्पेक्शन ऑफ वर्क साइट्स एंड स्ट्रिंजेंट पनिशमेंट फॉर वायोलेटिंग इन द लॉ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6। Who issued the firman granting the East India Company the right to trade duty free? A. Musrit Quil Khan, B. Aurangzeb, C. Bahadur Shah Jafar and D. Ali Wardi Khan. Correct answer is option B. Aurangzeb. Number 7. Tipu Sultan was killed in A. The Third Battle of Panipat, B. The Third Battle of Mysore, C. The Battle of Seringapatam and D. The Battle of Boxer. Correct answer hai option C. The Battle of Seringapatam. Number 8. An average urban Indian uses about dash of water every day. A. 135 liters, B. 145 liters, C. 150 liters and D. 165 liters. Correct answer hai option A. 135 liters. Question number 9. Which of the following is the most appropriate region to separate the state and religion in democratic societies? A. So that the state cannot interfere into the religious practice of its citizen. B. So that every religion get an equal standing in the
eyes of law C. So that every festival can be enjoyed by everyone, and D. So that the tyranny of the majority and thereby the violation of fundamental rights may not occur. Correct answer is option D. So that the tyranny of the majority and thereby the violation of fundamental rights may not occur. Question number 10. James Mill, a Scottish economics and political philosopher, divided Indian history into three periods, namely A. British Muslim Hindu, B. Hindu Muslim British, C. Muslim British Hindu, and D. Muslim Hindu British. Correct answer is option B. Hindu Muslim and British. तो ये क्वेश्चन 10 थे, जो कि एक रफ आइडिया आपको मिल गया होगा कि सिल्वर जोन ओलंपियाड में सोशल स्टडीज से किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। चलिए अब इसके हम सिलेबस भी देख लेते हैं। क्लास 8th के लिए सिलेबस हम देखते हैं। इससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगी, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल पर आपको क्लास 1st से 8th तक के सभी प्रकार के सब्जेक्ट वाइज प्रैक्टिस सेट एंड डिफरेंट एग्जाम से रिलेटेड क्वेश्चन पेपर मिलते हैं। साथ ही डिफरेंट ओलंपियाड के बारे में आपको इस चैनल पर नॉलेज मिलती है कि कौन कौन से ओलंपियाड एग्जाम होते हैं, उस ओलंपियाड एग्जाम में स्टूडेंट कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हैं, कौन से एग्जाम में निगेटिव मार्किंग है, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस क्या होता है, ये सारी जानकारी आपको समय समय पर हमारे चैनल पर मिलती रहती है। साथ ही क्लास 8 तक के जनरल सीबीएसई स्कूल के वर्कशीट, PT, PT1, PT2, हाफ ईयरली और एनुअल एग्जाम के क्वेश्चन पेपर एंड प्रैक्टिस सेट भी समय समय पर आपको मिलते रहते हैं। तो अगर आप इस तरह के एजुकेशनल वीडियो देखना चाहते हैं तो अभी से आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए आप देखते हैं इसके सिलेबस। हिस्ट्री, हाउ व्हेन एंड वेयर फ्रॉम ट्रेड ऑफ टेरिटरी एंड कंपनी एस्टैब्लिश पावर रूलिंग द कंट्री साइड ट्रिबल्स डिकूस एंड द विजन ऑफ द गोल्डन एज व्हेन पीपल रेबल 1857 एंड आफ्टर सिविलाइजिंग द नेटिव एजुकेटिंग द नेशन वोमेन कास्ट एंड रिफॉर्म द मेकिंग ऑफ द नेशनल मूवमेंट 1870s to 1947। इससे करीब 10 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मार्क्स 2.5 का रहता है, टोटल क्वेश्चन 25 इससे रहते हैं। नेक्स्ट ज्योग्राफी में आपका टॉपिक हो जाता है रिसोर्सेस, लैंड, सॉइल, वाटर, नेचुरल, वेजिटेरियन एंड वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेस, एग्रीकल्चर, इंडस्ट्रीज, ह्यूमन रिसोर्स, जिससे क्वेश्चन 10 होते हैं, 2.5 पर क्वेश्चन मार्क्स रहते हैं एंड टोटल क्वेश्चन जो है यहाँ पर आपके 25 हो जाते हैं। नेक्स्ट आपका सेक्शन हो जाता है पॉलिटिकल एंड सोशल लाइफ। इसमें आपका सिलेबस हो जाता है द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, अंडरस्टैंडिंग सेक्युलरिज्म, पार्लियामेंट एंड मेकिंग ऑफ लॉ, जुडिशरी, अंडरस्टैंडिंग माइग्रेशन एंड कंफर्टेनिंग मार्जिनलाइजेशन, पब्लिक फैसिलिटी, लॉ एंड सोशल जस्टिस। इससे भी 10 क्वेश्चन रहते हैं, एज इट इज 2.5 मार्क्स एंड 25 यहाँ पर आपके हो जाते हैं टोटल मार्क्स। लास्ट स्कॉलर सेक्शन जो कि अचीवर सेक्शन होता है, जिससे यही सिलेबस आपका रहेगा। इसी सिलेबस से कुछ ट्रिकी क्वेश्चन एंड डायरेक्ट टू डायरेक्ट न पूछकर क्वेश्चंस को घुमाकर पूछा जाता है, जिससे 5 क्वेश्चंस रहते हैं, पर क्वेश्चन 5 मार्क्स रहते हैं, टोटल मार्क्स 25 मार्क्स के हो जाते हैं। तो आई होप आपको यह वीडियो पसंद आया। और भी किसी वीडियो को आप देखना चाहते हैं तो प्लीज़ कॉमेंट बॉक्स में अवश्य बताएँ, मैं उस वीडियो को बनाकर आपको बताऊंगी। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।